हाय गाइस, कैसे हो? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। गाइस ये वीडियो देखे, बहुत कॉमेडी है, मज़ा आएगा देखने में। वीडियो अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस प्लीज़। छोटे यूट्यूबर सपोर्ट कर दीजिए गाइस, थैंक यू। देखा बाबा, ऐसे ही सबको परेशान करता रहता है, कभी इसके ऊपर कभी उसके ऊपर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। अरे खतरनाक लोग हैं। अब बस खाली एक बार ये ताबीज इसके गले में बांध दो, फिर देखो खांसी का। अबे उधर उधर उधर। देखा बाबा, कितना खतरनाक खांसी है। इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई, देखो अब मैं क्या बाबा बाबा